आपण पाहत आहात नॅशनल सर्कल न्यूज शिरजगाव पण ग्रामपंचायत अंतर्गत येत असलेले नियाज नगर येथील चिमुकल्यांच्या रस्त्यांच्या तसेच ग्रामस्थांच्या समस्यांवर ग्रामपंचायत सचिव तहसीलदार करीत आहेत जाणीवपूर्वक दुर्लक्ष तहसीलदार ग्रामपंचायत सचिव यांना निवेदन देऊन सुद्धा अद्यापही ग्रामस्थांच्या समस्यांवर उपाययोजना केल्या गेल्या नाही पहा सविस्तर बातमी नॅशनल सर्कल न्यूज मुख्य संपादक प्रताप गवई नमस्कार नॅशनल सर्कल न्यूजमध्ये आपलं स्वागत आहे सध्या आम्ही चांदूरबाजार तालुक्यातील शिरसगाव बंड ग्रामपंचायत अंतर्गत येत असलेले न्यासनगर येथे आलेलो आहे आणि येथे आल्यानंतर आम्हाला असं लक्षात आलं की इथे झालेल्या प्लॉटमध्ये व इथं असलेल्या लाकड्यांचे जे टाल आहे त्यांचे अवैधरित्या कटाई आणि कटाई झालेले लाकूड आणून हे प्लॉटमध्ये टाकत आहे आणि जे इथं लहान मुलांना किंवा आमच्या मागं तुम्ही बघू शकता जे इथं जे मस्जिद आहे जिथं लोक नमाज पडण्याकरिता जातात त्या मस्जिद ला जाणारा मुख्य रस्ता पण या टालवाल्यांनी हो अवैध बंद केलेला आहे लकडा हटा तुम्ही बोलते रोड क्लिअर करता बोलते बच्चू ने साडे चार करोड रुपया निधी पास रोड के हस्ते मग वजह से ये निधी को पूरा हमारी रिंग रोड पूरा बोलती बच्चू बोलते बच्चों के बाद तीन बार गए तो बच्चों ने बोले कि की तुम्हारे सैफी नगर के आस्ते साढ़े तो चार चार करोड़ रुपए नीति सिर्फ कागज में दिख रही लगते हो दिख भी कुछ भी, भी नहीं है नाले की साफ सफाई नहीं है घंटा गाड़ी की सुविधा नहीं है यहाँ पर उसके बाद में बहुत है यहाँ पे अभी इतना ग्रामस्थानी तहसीलदार बी ग्राम सेवक सगळ्यांना निवेदन देऊन सुद्धा पण त्याच्यावर अद्याप कुठलीही कारवाई झालेली नाही आहे आणि आता आपण इथल्या जे ग्रामस्थ आहे इथले जे राहणारे लोक आहे यांच्यापासून यांच्या काय समस्या आहे हे आपण त्यांच्याकडून थोडक्यात जाणून घेऊया दिन से आपणसे रह हम दो तीन से रहे हैं अच्छा तो यहाँ पे जो दिख रहा है आपको ये जो आपता आहे ये भी पूरा बंद हो गया और हो ताल गया। वाले को आपने कुछ निवेदन वगैरह दिए कि ये रास्ता ग्राम पंचायत में, ग्राम में आपने निवेदन, हाँ। हाँ। है, ग्राम निवेदन दिले ले है तो इस पे कुछ कार्रवाई कुछ एक्शन आपको कुछ, कुछ, भी कुछ, नहीं। सब, कुछ भी नहीं है अच्छा अच्छा सीरेज गांव बन सीज गांव में पूरा पैसा खाली तो सचिव को आपको निवेदन सचिव का आपको कुछ उस पर प्रति उत्तर कुछ दिया अच्छा अच्छा आपण बघू शकता सचिवांना पण यांनी निवेदन दिलेलं आहे पण त्यांना पण सचिवांनी कुठलंही प्रत्युत्तर दिलेलं नाही आणि इथल्या टालवाल्यांवर कुठलीही कारवाई केलेली नाही आपण अधिक इथल्या लोकांशी जाणून घेऊया त्यांच्या काय समस्या आहेत इथल्या प्लॉटबद्दल काय समस्या आहे आम्ही इथलं आल्यानंतर आम्हाला असं लक्षात आलं की इथं फक्त टालचाच नसून अधिक बाकी पण गोष्टीचा भयंकर इथं भ्रष्टाचार झालेला आहे आपण बघूया त्यांच्या उत्तर काय म्हणतात ते साहेब इथं असं झालं आहे का इथं लेऊट टाकला आहे अंजनगाव सुरजीवाल्यानं अझहर म्हणून नाव आहे त्याचं त्यांना या लेऊटला डी पी रोड नाही दिला आहे दुसरी गोष्ट आमच्या जे मुलं बाळं जे शिक्षणात जातात तिथं बस येतात त्या बसला रस्ता नाही आहे आमच्या घरात जाला रस्ता नाही पाणी साचलेला आहे पुरं घाणीचं साम्राज्य आहे ग्रामपंचायतला वारंवार निवेदन देऊन ही कारवाई झाली नाही तहसीलदारला पण दिला आहे सचिव फक्त होकार देतो आणि कारवाई करत नाही आता आपण एवढे सगळेकडे जमलेले आहे निवेदन पण आपण तयार केलेलं आहे आता आपण पोलिस स्टेशनला जाणार आहे का हो सर अच्छा बच्चू बोला बी दिला पण दिला आम्ही निवेदन अच्छा आमदार बच्चू कडू यांना पण निवेदन देण्यात आलेलं होतं किती दिन तुम्हाला लेटर काही नाही नाही काहीच काहीच नाही आमदार बच्चूभाऊ कडू यांना पण निवेदन दिलेलं होतं त्यांनी पंधरा दिवसाचं आश्वासन दिलं होतं असं ग्रामस्थांकडून माहिती मिळालेली आहे पण अद्यापही याच्यावर कुठली कारवाई झालेली नाही आहे आणि ग्रामस्थ ह्या पूर्ण गोंधळ जी इथं झालेला आहे त्यांना त्रस्त झालेले आहे आम्ही तुम्हाला नॅशनल सर्कल न्यूजच्या माध्यमातून इथला जे लेआउट आहे तर लेआउट कशाप्रकारे केलेले आहे इथं तिथे किती घाण झालेली आहे हे सगळं दाखवण्याचा प्रयत्न करू तीन बार निवेदन दिए फिर भी उन्होंने अभी तक की कोई कार्रवाई नहीं करें और दूसरी बात हमने प्रशासन के पास में जाने के बाद में ग्राम पंचायत वाले हमारे को बोलते कि ये प्लॉट का बोलते ना रास्ता है ना बोले कुछ है हमने उनको ये रक्श रस्ते के आस्ते आर पार निकलने के आस्ते नक्शा भी दिया उनको ये नक्शा भी है इसके अलावा ये रोड रोड से रोड टच होता है ये फिर भी वो बोलते कि रोड ये लकड़ा ऐसे हटाते नहीं और लकड़े वाले को हम जब भी हटाने का बोल रहे है तो ये बोलता कि तुम्हारे जो होता है वो कर लो लकड़ा में हटाता नहीं फिर इसका भी इसके बारे में हम क्या करना और हमारे बच्चों को अगर कम ज़्यादा अगर कुछ अगर वह सांप ने काटा या फिर गिर पड़ के बारे हाथ पर टूटे अगर उनके आले तो इसका ज़िम्मेदार कौन है बच्चे वो लेते ज़िम्मेदारी ग्राम पंचायत लेती जिम्मेदारी तहसीलदार लेता कौन लेता इसकी जिम्मेदारी हमारे बच्चों की जान का अगर कम ज़्यादा अगर कुछ अगर होता है सांप काटने से या इनको चलने फिरने में टूट फूट से इसका जिम्मेदारी कौन लेता ये जो पीछे दिख रहा है लकड़ा अवैध लकड़ा यहाँ ला ला के डालते हैं तो बहुत सारे हम उनको मना करने के बाद में भी वो ज़ोर ज़बरदस्ती करके वो डालते रहते हैं और इसमें लकड़ों में से सांप वगैरह घर में अंदर जाने का बहुत भो, खतरा रहता है उसके वजह से प्ले ग्राउंड है और इसको बच्चों को खेलने के लिए जगह छोड़ी हुई है लेकिन फिर भी लकड़ा डाल के ये अवैध कब्जा करके रखे हुए है। हैं हम दो से तीन साल से यहाँ रह रहे यहाँ ना नाले की सुविधा है ना यहाँ से पानी निकलने का ढंग की सुविधा है तीन साल से रह रहे इतनी तकलीफ आने जाने में इतनी तकलीफ़ है चलो अपन बड़े लोग हैं तो अपन जा जाना आना अपने हिसाब से इतिहास से कर लेते लेकिन जो बच्चे है बच्चों को इतनी दिक्कत है कि हद से ज़्यादा दिक्कत है कोई कभी गिर जाता कभी कुछ हो जाता यहाँ पर घर भी है ओ यहाँ पर घर है और पानी इतना आता बरसात में कि ये रास्ता पूरा पैक हो जाता ये जो रास्ता जो है तो पूरा पैक हो जाता ये पानी रास्ते पर दे जाता ओ ये पानी ये देखो इधर से निकाल लेते अभी पर वो पानी निकल नहीं रहा थोड़ा सा बहुत खोद खाद करे हमने पन जमा नहीं हो और वै जैसा का वैसा पानी का डोबरा जैसा होगा वैसा है अभी भी और जितना डोबरा इधर है बाहर उतना ही डोबरा अंदर भी है कब्रस्तान के अंदर हाँ ये बस ये गुजारिश है हमारी मेम्बरों को बोलो तो मेम्बरों को बोलते कि डायरेक्ट ग्राम पंचायत में आगे अर्जी करो और अर्जी भी करने के बाद में भी इसमें कोई ऑक्शन एक्शन हुआ ही नहीं अभी तक भी तीन तीन चार चार नोटिस हो गए तहसील में भी ग्राम पंचायत में भी और दूसरी बात की ये जो रास्ता है ये देखो यहाँ पर नाली है वहाँ पर पुल वो डाला हुआ था आगे आ जाओ इससे पहले बच्चों बच्चो भी बोले पर वो अभी तक भी हमारा काम नहीं जिला परिषद स्कूल में बच्चो भाई कड़ो यहाँ पर आए थे और उनको निवेदन देने के बाद में भी वो कोई काम नहीं और उदालिया मारने के काम हो रहे दूसरे जगह पर इधर ये बाबा न्यास नगर में कोई काम नहीं हो रहा सब सरकार जितनी भी अपने यहाँ के आमदार खासदार है सब मिली भगत है हरा मशीना पशीना वाले सब भ्रष्टाचार इस है इसमें कोई फायदे की बात है काम कुछ भी नहीं है ये हमारे पीछे जो देख रहे हैं गंदगी जो है यहाँ पर जिला परिषद स्कूल में जाने के लिए रास्ता है और रास्ते की पूरी गंदगी है और ये खड़ी कर इस पर अभी तक के वो नहीं गिरी मुरम और रास्ता आने जाने का है और यहाँ से स्कूल में उर्दू स्कूल में बच्चे जाते हैं पढ़ने के लिए फायदे देखो यहाँ से उर्दू स्कूल के बच्चे जाते हैं स्कूल में और जाने के लिए